मुझे तुमसे ये प्रॉमिस चाहिए कि तुम मुझे सिर्फ तब तक प्यार करोगे जब तक तुमसे हो पाएगा, और अगर कभी तुम मुझे छोड़ के जाना चाहो तो सिर्फ इसलिए नहीं रुकोगे कि मुझे बुरा लगेगा। और जिस दिन तुम्हें किसी और से प्यार हो गया, उस दिन तुम सबसे पहले आके मुझे बताओगे माई लव फॉर यू। इफ आई ट्रूली लव यू तो मुझे तुम्हें बदलने की या बांधने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। मैं चाहती हूँ हमारे रिश्ते में हमेशा